देश के कई हिस्सों में बाढ़ आई हुई है। इस वक्त भारी बारिश की वजह से कई राज्यों में हालात बिगड़े हुए हैं। यह जो वीडियो हम आपको दिखा रहे हैं महाराष्ट्र का वीडियो है, मुंबई का वीडियो है। देखें, विकास यहाँ पर आपको चारों तरफ नज़र आएगा। विकास की तस्वीर है। थोड़ी सी बारिश होने के बाद हमारे यहाँ तो लाइट चली जाती है और लाइट जाने के अगले 1 सेकंड के अंदर ही इंटरनेट बंद हो जाता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं विकास कितना हुआ है।